मम्मी देखो, पापा इस वाली झाड़ू में और ये दूसरी वाली झाड़ू में भी आपके पैसे छुपा कर रख देते हैं। इतने सारे पैसे चुरा लिए पापा ने आपके। गलती हो गई जानू, माफ़ कर देना। पापा आज मैं आपको बर्तन धोने का नया तरीका बताऊंगा। इस वाले बटन को दबाओ और इस ढक्कन को खोलकर बर्तन रख दो। सारे बर्तन अच्छी तरीके से साफ हो जाएंगे। देखा पापा मेरा दिमाग? हाँ बेटा, तेरे से स्मार्ट कोई नहीं है। ये तेरी मम्मी रोज रोज सामान मंगवाती है, इसको फेंक दे नीचे और लाश से ठोक कर घर लेके चल। ओए तुम दोनों मेरे सामान फेंक रहे हो, एक बार तुम घर पे आओ, तुम दोनों की टांग खींच दूंगी।